इस डायरी की हर सफ़े की तहरीर तुम्हारे नाम से शुरू होती है। पिछले 10 सालों में कोई दिन ऐसा नहीं था जिसमें तुम्हारा नाम ना लिखा हो। रोज़ ये कलम, ये सफ़े, ये तहरीरें मेरी कहानी बयान करते थे। आज तुम इनके लिए नामहरम हो। और मेरी मोहब्बत सिर्फ एक माजी बन गई। मुझे प्यार हुआ था। है तमन्ना तुम्हें दुल्हन बनाए, तेरे हाथों पे मेहंदी अपने नाम की सजाए। तेरी लेने बनाए, तेरे सदके उतारे। है तमन्ना में तुम्हें अपना बनाए। नहीं मुश्किल वफा, जरा देखो यहाँ, तेरी आंखों में बसता है मेरा जहां। कभी सुन तो जरा जो मैं कह ना सका। मेरी दुनिया तुम ही हो, तुम ही आसरा। जानती हो माहिर, 10 सालों में कोई एक दिन ऐसा नहीं गुजरा जब भाई ने इसमें तुम्हारा नाम नहीं लिखा। मैंने तुम्हारे लिए उनकी मोहब्बत देखी है, मैंने उनकी तकलीफ भी देखी है। पता है, मैं उनसे लड़ती थी। कितनी दफा मैंने कोशिश की कि मैं आऊं तुम्हारे पास और तुम्हें सब कुछ बता दूं, लेकिन उन्होंने ये करने ही नहीं दिया। शायद वो मोहब्बत के इजहार पे यकीन नहीं रखते थे। या उनके लिए मोहब्बत का फलसफा ही कुछ और है। वो कबर्ड देख रही, वो तुम्हारी चीजों से भरी पड़ी है। तुम्हारी हर चीज, चाहे वो टूटी हुई क्यों ना, उनके लिए बहुत कीमती थी। तुम्हारी टूटी हुई चूड़ी, तुम्हारा टूटा हुआ बुंदा, तुम्हारा स्कार्फ, तुम्हारी वाटर बॉटल का कैप और खाना लगा दिया। आज खा लो। कैसी लग रही है? बहुत अच्छी लगी। मैंने तुम्हारी ड्राइंग ठीक की थी स्कूल में, सिर्फ गोल टिक्की बना देना। तुम बता रही हो? अच्छा, पिन का भी पता है? क्या पसंद है तुम्हारी? पूछा तुम्हें अपना बनाए। नहीं मुश्किल वफा, जरा देखो यहाँ, तेरी आंखों में बसता है मेरा जहां। कभी सुन तो जरा जो मैं कह ना सका। मेरी दुनिया तुम ही हो। मेरा नाम साद है, साद डबल याद है बुद्धू। वैसे तुम्हारा नाम सैड भी ठीक है, हर वक्त तो तुम सैड रहते हो और मैं हैप्पी। मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ